إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون ہر قسم کی حمد و ثنا بڑائی و کبریائی اللہ وحدہ لا شریک کے لیے لائق و زیبا ہے بعدہ بیش بہا درود و سلام نازل ہو تمام انبیاء کرام پر خصوصاً ہمارے آخری نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر محترم بزرگوں اور دوستوں نوجوان ساتھیوں پیارے بچوں پردہ نشین پیاری مائیں اور بہنیں رمضان المبارک کا مقدس مہینہ شروع ہو چکا ہے آج چوتھا روزہ ہے اور روزے کو عربی میں صوم کہتے ہیں جس کی حقیقت میں امساک یعنی رکنا داخل ہے گویا ہر چیزوں سے رک جانے کا نام صوم ہے اصطلاح شریعت میں روزہ کہتے ہیں الامساک عن المفطرات من طلوع الشمس الى غروب الشمس بنیت خالصۃ للہ عز و جل کہ طلوع آفتاب سے لے کر کے غروب شمس تک خالص اللہ تبارک و تعالی کو خوش کرنے کی نیت سے ان تمام چیزوں سے رک جانا جن سے رکنے کے لیے اللہ تبارک و تعالی نے کہا یہ روزے کی تعریف تمام عبادات میں اس عبادت کو یعنی روزے کو ایک خاص اہمیت ایک خاص مقام اور ایک خاص امتیاز حاصل ہے اور یہی وجہ ہے اسی امتیازی پہلو کے پیش نظر اللہ تبارک و تعالی نے اپنے نبی سے کہلوایا کہ اے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم آپ اپنے امتیوں کو بول دو آپ میرے بندوں کے اندر یہ اعلان کر دو الصوم لی وانا اجزی بھی بول دو آپ کہ اے میری امت کے لوگ اللہ فرماتا ہے یقول اللہ عز و جل اللہ کیا فرماتا ہے کہ میرے بندو یہ روزہ میرے لیے ہے اور میں ہی اس کا بدلہ دوں کسی اور عبادت کے تعلق سے اللہ تبارک و تعالی نے یہ بات نہیں فرمائی کہ یہ فلاں عبادت میرے لیے ہے اور میں ہی اس کا بدلہ دوں گا یہ وہ خاص عبادت ہے جس کے بارے میں اللہ تبارک و تعالی نے کہا
कि ये मेरे लिए है और मैं ही इसका बदला दूंगा। क्यों? आगे हदीस के अंदर यदाउ शहवतहु व अकलहु व शुरबहु मिन अजली, बंदा अपना खाना छोड़ देता है, पीना छोड़ देता है, अपनी ख्वाहिशात और शहवात की उमूर को छोड़ देता है मेरी खातिर। कौन कह रहा है? अल्लाह कह रहा है कि बंदा अपने खाने, अपने पीने, अपने शहवात को मेरी खातिर छोड़ देता है, इस वजह से ये मेरे लिए है, मैं ही इसका बदला दूंगा। और आगे हदीस के अंदर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अस्सौम जुन्नतुन, रोजा ये ढाल है। ढाल जानते हैं? वो लोग जो जंग करने के लिए मैदान जंग में जाते थे, उनके एक हाथ में तलवार तो दूसरे हाथ में ढाल होती थी। वो अपनी तलवार से मुकाबिल के ऊपर हमला करते थे और मुकाबिल के वार को अपनी उसी ढाल से रोकते थे। गोया तलवारों के वार से, अपनी उस ढाल के जरिया से उनके वार से बचते थे, अपने आप को बचाने की कोशिश करते थे। अल्लाह ने वही बात की, सौम जुन्नतुन, रोजा ढाल है। अरे मुसलमानों, ये रोजा तुम्हें बीमारियों से बचाएगा, ये रोजा तुम्हें तमाम परेशानियों से बचाएगा, ये रोजा तुम्हें बुराइयों से बचाएगा, ये रोजा तमाम आफाते समाविया व अर्जिया से तुम्हें बचाएगा। लेकिन रोजा रख करके देखो तो सही, रोजे के जो आदाब हैं, जो शुरू हैं, उनका पासो लिहाज करके रोजा रखो तो देखो बीमारियां कैसे खत्म होती हैं, परेशानियां कैसे खत्म होती हैं। आगे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, वलिस्साइम फरहतन, रोजेदार को दो खुशियां नसीब होती हैं, फरहतुन हीन युफ्तिर, एक खुशी उसे उस वक्त नसीब होती है जब वो इफ्तार के लिए बैठा होता है, इफ्तार करने वाला होता है, तरह तरह के अनवा व अकसाम के खाने पीने की चीजें देखता है, दिन भर भूखा प्यासा रहता है, खुशी होती है। वफरहतुन हीन यल्का रब्ब, और दूसरी खुशी उसे उस वक्त हासिल होगी जब वो अपने रब से मुलाकात करेगा। और आगे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, रोजेदार के मुंह से जो बदबू निकलती है, वो बदबू अल्लाह के नजदीक मुश्क से ज्यादा, कस्तूरी की खुशबू से भी ज्यादा पसंदीदा है, महबूब है। इस पूरी हदीस का खुलासा ये, मैं जिस बात से इस्तदलाल करना चाह रहा हूं वो ये कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये कह रहे हैं कि अल्लाह फरमा रहा है कि रोजा मेरे लिए है और मैं ही इसका बदला दूंगा। क्यों? इसलिए कि तमाम इबादात में रिया और नमूद का इम्कान है, दिखावे का इम्कान है, मगर रोजा एक ऐसी इबादत है कि इसमें रियाकारी का, रिया और नमूद का जर्रा बराबर कोई इम्कान नहीं। एक आदमी नमाज पढ़ रहा है, खूब लंबे लंबे कयाम कर रहा है, लंबे लंबे रुकू और सजदे कर रहा है, हो सकता है कि वो अपने लंबे कयामों के जरिया, लंबे रुकू और सजदों के जरिया अपनी तहारत का, अपनी पाकीजगी, अपने तकवे का, अपनी पाकीजगी का धोस जमाना चाह रहा हो कि देखो मैं कितना बड़ा मुत्तकी हूं, मैं कितना बड़ा परहेजगार हूं। एक शख्स ज़कात निकालता है, सबका खैरात करता, अल्लाह के रास्ते में खर्च कर रहा है, हो सकता है वो ज़कात के निकालने से, सदका व खैरात के, अल्लाह के रास्ते में खर्च करने से दूसरों के ऊपर अपनी सखावत का, अपनी फयाजी का रोब जमाना चाह रहा हूं कि देखो मैं कितना ज्यादा अल्लाह के रास्ते में खर्च कर रहा हूं। लेकिन मुसलमानों, रोजा एक ऐसी इबादत है कि इसके अंदर रियाकारी का जर्रा बराबर कोई शायबा नहीं। बंदा गुस्ल खाने में, सख्त मौसम, गर्मी का मौसम है, प्यास की शिद्दत से उसका हलक सूखा हुआ है, उसकी जबान सूखी हुई है, तो गुस्ल खाने का दरवाजा बंद है, वो चाहे तो गुस्ल खाने के अंदर पानी पी सकता है, बाहर रोजेदार बना भी रह सकता है, मगर सख्त गर्मी के हालत में, प्यास की शिद्दत में गुस्ल खाने का दरवाजा बंद होने के बावजूद क्या मजाल कि उसे एक कतरा वो अपने हलक से नीचे उतार ले। खौफ खुदा और फिक्र आखरत का जो इस्तेहजार इस इबादत के अंदर है, किसी और इबादत के अंदर नहीं। यही वजह है कि अल्लाह ने फरमाया, सौम ली वाना जिसी भी, मेरे बंदो ये रोजा मेरे लिए है और मैं ही इसका बदला दूंगा। इमाम मुंजरी रहमतुल्लाह, एक अजीम मुहद्दिस, सुफियान इब्ने उयैना का कौल नकल किया है इस हदीस की शरह में, कहते हैं कि अल्लाह का ये वादा है कि वही इसका बदला जरूर भी जरूर देगा, क्योंकि वही जानता है कि इस रोजे का अज्र क्या है,
इसका सवाब क्या है? मले आला पर मामूर फरिश्ते जब से दुनिया बनी है लोगों के नेकियों का, लोगों की इबादत का अज लिखते हैं, नमाज का इतना, हज का इतना, उम्रे का इतना, दुआ का इतना, कुर्बानी का इतना, मगर उस मले आला पर मामूर फरिश्तों को मालूम नहीं है कि रोजे का अज्र कितना है। नमाज का अज्र जानते हैं, हज का अज्र जानते हैं, एक का दस, दस का सत्तर, सत्तर का 700 गुना लिख रहे हैं, नोट कर रहे हैं, आपके इखलास, आपकी नीयत और आपके खुलूस के मुताबिक। लेकिन उन फरिश्तों को रोजे का अज्र कितना है मालूम नहीं है। क्यों? इसलिए कि बंदा अपने भूख और प्यास की शिद्दत और अपनी इस परेशानी और तकलीफ को किसी और को नहीं बताता। अल्लाह कहता है कि मेरे बंदो, जिस तरह तुम अपनी भूख और प्यास की शिद्दत को दूसरे को नहीं बताते, मैं भी इसका किसी को नहीं बताऊंगा, किसी को नहीं बताऊंगा इसका अज्र कितना है, मैं इसका अज्र दूंगा, मैं इसका बदला दूंगा। ये रोजा है। इसलिए मुसलमानों, भूख बर्दाश्त कर लो, प्यास बर्दाश्त कर लो, रोजे के अंदर जो तकलीफें और परेशानियां हो रही उसको बर्दाश्त कर लो। लेकिन आज अलमिया यह है, बहुत सारे ऐसे होटल्स खुले हुए हैं कि बाकायदा माकूल मर्दों के लिए पर्दे का इंतजाम किया गया है, माकूल। अभी तक यह सुना जाता था कि औरतों के लिए पर्दे का माकूल इंतजाम है, लेकिन आज अलमिया यह हो गया है, रमजान के महीने में मुस्लिम मोहल्ले और मुस्लिम समाज में होटलें खुले हुए हैं और लोग, और खासतौर से वो मजदूर तबका, वो नौजवान तबका होटलों में जाकर के खूब खा रहे, रोजे को खूब इफ्तार कर रहे हैं रोजे के अंदर। इमाम मुंजरी रहमतुल्लाह अपनी तरबीब व तरीब के अंदर एक रिवायत नकल की है, सही रिवायत है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सो रहे हैं, आपने ख्वाब देखा, दो फरिश्ते आए और आपको उठा करके लेके गए और आपको आलम बरज़ख के मनाज़िर दिखाए। आपने वहां देखा, उन मंजरों में से एक मंजर देखा कि बहुत ज्यादा चीखने चिल्लाने की आवाज आ रही है। आपने कहा, फरिश्तों ये कैसी आवाज है? फरिश्तों ने कहा, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये जहन्नम की आहो बका का शोर है, जहन्नमी चीख रहे चिल्ला रहे। उसके बाद फरिश्ते आपको आगे लेके गए, आप आगे गए तो वहां क्या देखा कि कुछ लोगों को उनकी एड़ियों के बल उल्टा लटका दिया गया है, मुशक्ककतुन अश्ताकहुम, उनके जबड़े को चीरा जा रहा है, ये जो होठों के दोनों अतराफ हैं, किनारे हैं, कोने हैं, इनको चीरा काटा फावा जा रहा है, तसील अश्ताकहुम दमन, और उन होठों के कोनों से खून बह रहा है, मुसलसल खून बह रहा है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ऐ फरिश्तों, ये कौन लोग हैं, किस जुर्म की सजा इनको दी जा रही है? कहने लगे, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये वो लोग हैं, अल्लज़ीन युफ्तिरून क़ब्ला तहिल्लति सौमिहिम, ये वो लोग हैं जो इफ्तार का वक्त होने से पहले ही इफ्तार कर लिया करते थे। मुसलमानों, इमाम मुंजरी रहमतुल्लाह का इस्तदलाल ये है कि इफ्तार के वक्त से थोड़ा पहले इफ्तार कर लेने के पर यह सजा मिल रही है कि वो उल्टा लटकाया गया है, जैसे बकरे को सवा करके जब उल्टा लटका दिया जाता है उसकी खाल उखेड़ने के लिए, ऐसे ही कुछ लोगों को उल्टा लटका दिया गया है और मुसलसल उनके जबड़ों को चीरा जा रहा है, खून बह रहा है। वक्त से पहले थोड़ा पहले इफ्तार कर लेने की यह सजा है, तो वो लोग जो रोजा रखते ही नहीं है, बताइए उनका क्या हश्र होने वाला है, अंदाजा कीजिए। इसलिए भूख बर्दाश्त कर लो, प्यास बर्दाश्त कर लो, तकलीफें बर्दाश्त कर लो। हजरत मुआज़ इब्ने जबल रज़ी अल्लाह तआला वफात का वक्त है, करीब है, बिस्तरे मर्ग पर लेटे हुए हैं, अचानक उनको याद आया, फूट फूट करके रोने लगे। लोगों ने कहा, मुआज़ आप रो रहे हैं, दुनिया के गम और फराक और दुनिया के जुदाई पर आप रो रहे हैं। कहा, लोगों, दुनिया के गम और दुनिया के फिराक में नहीं रो रहा हूं, इन्नमा अबकी अला दमिल हवाजिर, मैं शिद्दत गर्मी की, प्यास की वजह से रो रहा हूं। मौत की सूरत में तीन अमल, तीन चीजें मुझसे छूट जाएंगी, उन्हीं तीन अमल के छूट जाने पर मैं रो रहा हूं। कभी रोते हैं आप इस तरह का रोना? कोई अमल ऐसा है जिस पर आप मुदावत कर रहे हैं, जिस अमल से आप
मोहब्बत कर रहे हैं और उसके छूट जाने पर आप अपनी आंखों से आंसू बहाते हैं। इन्नमा अबकी अला वमिल हवाज, शिद्दत गर्मी की प्यास, रोजा नहीं कहा, इशारा रोजे की तरफ किया है। सुहर का वक्त है, सूरज चमक रहा है, चमक रहा है, सूरज के अंदर शिद्दत है, तमाजत है, इद्दत है, तेजी है। हर किसी को, चाहे जवान हो, बूढ़ा हो, बच्चा हो, हर किसी को प्यास लग जाती है। मगर इस प्यास पर, इस शिद्दत पर, इस तकलीफ पर अल्लाह की खातिर सब्र करने में जो लज्जत है, जो मजा है, वो सिर्फ अहले ईमान ही जान सकते हैं, दूसरा कोई नहीं जान सकता है। हजरत मुआज रो रहे हैं कि शिद्दत गर्मी की प्यास छूट जाएगी मौत की शक्ल में, और दूसरे कयाम लियाली शिता, सर्द रातों का कयाम छूट जाएगा, और तीसरे मजालिस उलमा छूट जाएगी, उलमा की मजालिस छूट जाएगी, उलमा नहीं मिलेंगे बताने के लिए कुरान और हदीस की बातें। आज मुसलमानों का लमिया है कि उलमा से कट करके जिंदगी गुजार रहे हैं और खुद ही अल्लामा मुफ्ती बने हुए हैं, तरह तरह के मसाइल और फतवेबाजी कर रहे हैं। तो लोगों, अल्लाह का ये ऐलान है, अस्सौम ली वा नाजी बिही, ये रोजा मेरे लिए है और मैं ही इसका बदला दूंगा, और बदला कैसा, ये अल्लाह का वादा है। जिन लोगों से दुनिया में थोड़े बहुत मजालिम हो गए, गीबत कर ली, चुगली कर लिया, किसी का हक मार लिया, कुछ बुराई कर ली, तो कयामत के दिन अल्लाह तबारक व तआला ऐसे शख्स को और उस जालिम को और मजलूम को, दोनों को एक कंदरे पे ला करके खड़ा कर देगा, कंदरे को ऊपर ला करके खड़ा कर देगा और अदल इंसाफ कायम करेगा। अल्लाह फरमाएगा कि मैं मालिक यौम अद्दीन हूं, रोजे जजा का मालिक हूं, अनल मलिक। लोगों, ऐ दुनिया के बादशाह हो चाहे चाहो, आज के दिन मेरी बादशाह कायम होगी, अनल तैयार, मैं अदल इंसाफ को कायम करने वाला हूं। आज किसी की खैर नहीं, खबर नहीं है आज, अरे तैयार, मैं आज अदलो इंसाफ को कायम करूंगा। जिन्होंने भी हुकूक की पामाली की है, दूसरों के हुकूक पे डाके डाले हैं, मां बहन बीवी और बहनों के, फूफियों के और दीगर रिश्तेदारों के, भाइयों के हुकूक पर डाके डाले हैं, इधर आज इंसाफ होने वाला है। और ये तो इंसानों का हाल है, जानवरों तक का इंसाफ होगा। युक्तस्सुल शातिल जम्मा, सींग वाली बकरी, अगर बगैर सींग वाली बकरी के ऊपर जुल्म किया होगा, उसे मारा होगा, अल्लाह उसे भी जिंदा करके इंसाफ कायम करेगा। तो अंदाजा कीजिए इंसानों के साथ कैसा इंसाफ होगा। सहाबे किराम ने अर्ज किया, रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, कयामत के दिन एक जालिम अपने मजलूम को कैसे राजी करेगा, वहां रुपया पैसा तो होगा नहीं, दिरहम और दिनार नहीं चलेंगे, रिश्वतें नहीं चलेंगी, उधर सोने और चांदी के खजाने नहीं चलने वाले, कैसे जालिम अपने मजलूम को राजी कैसे करेगा। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, बिल हसनात व सय्यिआत, नेकियों के जरिया अल्लाह जालिम की नेकियां लेकर के मजलूम को दे देगा। मुसलमानों सुनो, नमाज दे दी जाएगी, फराइज और नवाफिल दे दी जाएंगे मजलूम को, पढ़ो नमाज को। अगर हुकूक के अंदर गड़बड़ी है तो देखो अल्लाह कह रहा, रसूलुल्लाह फरमा रहे हैं, बिल हसनात व सय्यिआत, नेकियां, नमाजें दे दी जाएंगी, आपके हज दे दिए जाएंगे, उमरा दे दिया जाएगा, कुर्बानियां दे दी जाएंगी, सारी इबादतें जालिम से छीन करके मजलूम को दे दी जाएंगी। लेकिन रोजा नहीं दिया जाएगा, रोजा तकसीम नहीं होगा। अल्लाह तबारक व तआला मजलूम के ताल्लुक से जालिम के जो मजालिम थे वो अपने जिम्मे ले लेगा। क्यों? रोजा मेरे लिए है, मैं इसका बदला दूंगा, अल्लाह बदला देगा रोजे का। रोजे की शक्ल बता रहा हूं, सुन लो, नमाज दे देगा अल्लाह जालिम की, सारी नेकियां दे देगा, रोजा तकसीम नहीं होगा, रोजा नहीं देगा, जालिम और मजलूम दोनों कंदरे के ऊपर खड़े हैं। अचानक अल्लाह तबारक व तआला जन्नत से महल्लात को ऊपर की तरफ नमूदार करेगा, जाहिर करेगा, बागात जाहिर करेगा, बड़े बड़े फलों के दरख्त को जाहिर करेगा, मजलूम देखेगा ऐसे, कहेगा अल्लाह ये महल्लात किसके लिए है, ये बड़े बड़े बागात किसके लिए, बड़े बड़े फल के दरख्त किसके लिए है। अल्लाह फरमाएगा, मेरे बंदे ये सब तेरे लिए, मजलूम से कहेगा, मेरे बंदे ये सब तेरे लिए हैं, मेरे साथ एक सौदा कर ले, एक डील कर ले मेरे साथ,
कि जन्नत के महल्लात भी ले ले, जन्नत के बागात भी ले ले, जन्नत के बड़े बड़े दरख्त भी ले ले, मेरी रहमत के सारे खजाने ले ले, मेरे साथ एक डील कर ले, एक सौदा कर ले। मजलूम कहेगा ला, मैं तेरे साथ सौदा कर लूं? कैसा सौदा है अल्लाह बता, मैं सौदा करने के लिए तैयार हूं। अल्लाह कहेगा मेरे बंदे तू इस जालिम को माफ फरमा दे, इस जालिम ने बहुत जुल्म किया है, बहुत बदमाशिया की है, लेकिन इसके अंदर एक खूबी थी कि इसने खालिस मुझको खुश करने की नीयत से दुनिया में भूखा रहा, दुनिया में प्यासा रहा, उसके भूख और प्यास की वजह से आज मैं इसको जहन्नम का अजाब नहीं दे सकता, मैं इसको जहन्नम जो मेरी खातिर भूखा रहा हो, मेरी खातिर प्यासा रहा हो, मैं इसको जहन्नम का अजाब कैसे दे सकता हूं? अल्लाह तू माफ कर दे इसको, मेरे बंदे तो इसको माफ कर दे। और बिल आखिर वो बंदा जन्नत के जब महल्लात देखेगा, बागात देखेगा, बड़े बड़े दरख्त और अल्लाह की रहमतों के खजाने देखेगा, कहेगा अल्लाह जा मैंने इस बंदे को माफ कर दिया। ये रोजे की वो अहमियत है मुसलमानों, रोजे को समझने की कोशिश करो, एक रूटीन समझ करके इसको गुजर मत जाओ, एक रस्म समझ करके कि महीना रोजों का है, सारे लोग रोजे रख रहे हैं तो हम भी रख लें। और यही वजह है कि रसूलुल्लाह ने फरमाया सौमली वाना जिसी भी, अल्लाह फरमाता है रोजा मेरे लिए है और मैं ही इसका बदला दूं। और बदले की कैफियत सही बुखारी के अंदर मौजूद है, इन्न फिल जन्नति बाबन युकाल लहू युकाल लहा रैयान, जन्नत में एक दरवाजा है जिसका नाम रैयान, यदखुलु मिनहु साइमून, जिससे सिर्फ और सिर्फ रोजेदार ही दाखिल होंगे। कयामत के अंदर मुनादी की जाएगी, आवाज लगाई जाएगी, अयना साइमून, कहां है रोजेदार, आ जाए जरा इधर। फिर उस दरवाजे से उनको दाखिल कर दिया जाएगा, और जैसे ही वो दाखिल हो जाएंगे दरवाजे को बंद कर दिया जाएगा, कोई दूसरा उस दरवाजे से दाखिल नहीं हो सकता। दाखिल हो गए जन्नत में, अब अल्लाह कहेगा कुलू वशरबू हनीयम बिमा असलफ्तुम फिल अय्यामिल खालिया, मेरे बंदे तू दुनिया में मेरी खातिर भूखा था, मेरी खातिर प्यासा था, तो खाओ और पियो, कुलू वशरबू हनीयम बिमा असलफ्तुम फिल अय्यामिल खालिया। अय्याम खालिया से मुराद ही अय्याम सियाम, रोजे के दिन है। बाज लोग ये सवालात करते रहते हैं कि रमजान का रोजा बहुत सारे लोग रखते हैं, और रोजा रखने के बाद रमजान का महीना गुजर जाने के बाद उनकी जिंदगियों में कोई तब्दीली कोई चेंजिंग नहीं आती है, और हदीस के अंदर रोजे के इतने फयूज और बरकात बयान किए गए कि रोजे की ये बरकतें हैं ये रहमतें हैं, तो पूरा महीना रोजा रखने के बावजूद इंसान के ऊपर उन रहमतों का उन बरकतों का असर दिखाई क्यों नहीं देता है, समाज के ऊपर रोजों के असरात नजर क्यों नहीं आते हैं? बहुत खूबसूरत सवाल है। जवाब इसका यह है कि किसी भी चीज से कुछ हासिल करने के लिए उसके कुछ आदाब होते हैं, कुछ शराइत होते हैं। जैसे नमाज के लिए वुजू शर्त है, कोई आदमी बगैर वजू के नमाज पढ़े उसकी नमाज होगी? नमाज के फायदे उस पर असरअंदाज होंगे? बिल्कुल नहीं होंगे। ऐसे ही अगर कोई शख्स रमजान के रोजे बगैर आदाब और शुरूत के ऐसी रूटीन समझ करके रखता है तो उसका कोई फायदा नहीं। और इसी सुबह सुबह का जवाब एक हदीस के अंदर दिया गया, बुखारी की रिवायत, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया मन साम रमजान ईमान व इहतिसाब गुफिर लहु मा तक़द्दम मिन ज़म्बिह, जो शख्स रमजान मुबारक के रोजे दो शर्तों के साथ ईमान के साथ और एहतिसाब के साथ रखे, गुफिर लहु मा तक़द्दम मिन ज़म्बिह, उसके पिछले तमाम गुनाह माफ हो जाएंगे। जाहिर है कि जब तमाम गुनाह माफ हो जाएंगे तो इंसान की जिंदगी में रहमतों का नुज़ूल होगा, बरकतों का नुज़ूल होगा, उसके घर के अंदर अल्लाह की रहमतें और बरकतें आएंगी। और जब गुनाह माफ नहीं होंगे तो जैसे रमजान से पहले जिंदगी थी वैसे रमजान के बाद भी वही जिंदगी रहेगी। इसका मतलब यह है साफ साफ कि वो लोग जो रमजान का महीना गुजर जाने के बाद नमाजें नहीं पढ़ते, उनकी नमाजें ठीक नहीं होती हैं, उनके ज़कात ठीक नहीं होते हैं, उनके आदात और अखलाक और मामलात और हुकूक ठीक नहीं होते हैं, इसका मतलब उनके गुनाह माफ नहीं हुए। नोट कर लीजिए आप इस बात को, रसूलुल्लाह ये शर्त बता रहे हैं मन साम रमजान ईमान व एहतिसाब, ईमान जरूरी है। कितने लोग हैं जिनकी जिंदगी में ईमान नहीं है, मुवहिद नहीं है, बिदाती है, सर से पैर तक बिदातों में डूबे हुए हैं,
शिर्कियात में डूबे हुए हैं, और वो लोग भी जो तौहीद के दावेदार भी हैं, मोहित बनने की कोशिश करते हैं लेकिन अमल में से खाली है, होता है अमल में। वो जब खुद ही अपनी जिंदगी को तब्दील करने की कोशिश नहीं करते तो अल्लाह उनकी जिंदगी में तब्दीली कैसे लेकर के आएगा। ठीक है तुम तौहीद लिए बैठे रहो, लेकिन तौहीद के बाद कुछ अमल की भी अहमियत है, इसलिए कि ईमान नाम है इकरार का। जबान से इकरार कीजिए, दिल से तस्दीक कीजिए और अमल से उसको प्रूफ कीजिए, तब ईमान होगा आपका। खाली जबानी इकरार, खाली दिल की शहादत, ये आपको फायदा नहीं पहुंचाने वाली। अमल बिल अरकान, अमल से उसको प्रूफ कीजिए, प्रैक्टिकली तौर पर उसको दिखाइए अल्लाह को। और आज का मुसलमान, हम मोमिन है, हम मुस्लिम है, हम मोमिन है, अमल में बिल्कुल जीरो है। तो अमल जरूरी है ईमान के साथ साथ, तब अल्लाह तबारक व तआला आपकी जिंदगी में तब्दीली पैदा करेगा, आपके फिक्र और ख्यालात में तब्दीली आएंगी, आपके अंदर की जात के ऊपर, आपके घर, आपके समाज के अंदर वो रमजान के रोजों की जो बरकतें हैं, जो रहमतें हैं, उनका नुजूल होगा। ये पहली शर्त है ईमान। और दूसरी शर्त एहतसाब। एहतसाब हमारा क्या है कि आप रमजान मुबारक के रोजे एक रूटीन समझ करके न कर रखें, बल्कि खालिस अल्लाह को खुश करने की नीयत से रखें। यह ना समझें कि महीना रोजों का है, सारे लोग रोजे रख रहे हैं, अगर हम नहीं रखेंगे तो घर वाले क्या कहेंगे, दोस्त अहबाब क्या कहेंगे, समाज क्या कहेगा। समाज के डर से, घर वालों के डर से आप रोजा रख रहे हैं तो रोजे का असर कहां होगा आपकी जिंदगी पर। यह एहतसाब का माना है। और दूसरा माना है मुसलमानों, अपनी पिछली जिंदगी का मुहासबा करें, अपनी किताबें जिंदगी के औराक को पढ़ दें और उसे देखें कि मेरी जिंदगी की किताब का कौन सा वर्क सफेद है और कौन सा वर्क काला है। अगर आपके जिंदगी के किताब में कोई वर्क, आपकी पिछली जिंदगी में कोई गुनाह नजर आ जाए तो फिर रो, आंसू बहाओ और अल्लाह से अपने उस काले सफे को रोशन कराने की दरखास्त करो। कोई सफा अगर रोशन नजर आ जाए तो उस पर अल्लाह का शुक्र अदा करो, और कोई काला नजर आ जाए तो फिर रो रो करके अल्लाह तबारक व तआला से उस काले सफे को रोशन कराने, उसको मिटाने और खत्म करने की दरखास्त करो अल्लाह तबारक व तआला से। यह है एहतसाब। इन दो शर्तों के साथ कोई रोजा रखता है, सवाल ही पैदा नहीं होता। बहुत कम लोग हैं जो इन दो शर्तों के साथ, ईमान के साथ, एहतसाब के साथ रोजा रखते हैं। बस एक रूटीन समझ करके, महीना रोजों का है, नहीं रखेंगे तो क्या होगा, ऐसे रोजे रखे जा रहे हैं। तो फिर रोजे के जो फवायद हैं, रोजे के जो फयूज हैं, जो बरकात है, ये कहां इंसान को हासिल होने वाली है। और इसके अलावा भी कुछ शर्तें, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, मन लम यदा कौल ज़ूर वल अमल बिही فليس لله حاجة أن يدعى في طعامه وشرابه। जो शख्स झूठ को ना छोड़ दे, मुसलमानों रोजेदारों सुनो, बुखारी की रवायत रसूलुल्लाह फरमा रहे हैं, जो शख्स झूठ को ना छोड़ दे, वल्लामल भी झूठी बात पर अमल को ना छोड़ दे, तो रसूलुल्लाह क्या फरमा रहे हैं, فليس لله حاجة, तो अल्लाह तबारक व तआला को आपके खाने और आपके पीने के छोड़ देने की कोई हाजत, कोई जरूरत नहीं है भूखा प्यासा रहने की। झूठ को और झूठी बात को, अपनी जबानों को लगाम दीजिए, अपने कानों को कंट्रोल में रखिए, अपनी आंखों को कंट्रोल में रखिए, अपने हाथ और पैरों को कंट्रोल में रखिए। हजरत जाबिर रजी अल्लाह तआला अन्हु का कौल, इदा काना يومك صائما فليصم سمعك وبصرك ولسانك। जब तुम रोजे से हो तो खाली पेट का रोजा ना हो, बल्कि तुम्हारी आंखों का भी रोजा हो, तुम्हारे कानों का भी रोजा हो, तुम्हारी जबानों का भी रोजा हो, तुम्हारे फिक्र और ख्यालात का भी रोजा हो। कोई रोजा रखता है इस तरह का, सवाल ही पैदा नहीं होता है। तुम्हारे आंखों का, कानों का, जबानों का
फिक्र और ख्यालात का रोजा हो, इस तरह तब जा करके हकीकी रोजेदार बनोगे, वरना सिर्फ रस्म रोजा रख करके कोई फायदा मिलने वाला नहीं। यहां पर एक सवाल हो सकता है कि ठीक है, बाज लोग रोजा रखते हैं, खाना नहीं खाते, पानी नहीं पीते, शहवात से दूर रहते हैं, लेकिन झूठ बोलते, गाली देते हैं, गीबत और चुगली करते हैं, बहुत सारी बुराइयां कर रहे हैं, तो क्या ऐसे लोगों का रोजा सही होगा? जवाब इसका यह है कि ऐसे लोगों का रोजा बजाहिर तो हो गया, बजाहिर ऐसे लोगों का रोजा रोजा हो गया, मगर हकीकत में उसका रोजा रोजा नहीं हुआ। जैसे एक अंडा होता है, अंडा अगर टूट जाए तो भी खराब हो जाता है, और एक अंडा वो होता है जो अंदर अंदर से खराब हो जाता है, जिसे हम लोग बेअंडा कहते हैं कि ये अंडा बेअंडा हो गया है, अंदर अंदर से खराब हो गया है। हाँ, यही हालत हमारे रोजों की है कि बजाहिर तो टूटा हुआ रोजा नहीं है, हमने खाना छोड़ दिया, पानी छोड़ दिया, शहवात को छोड़ दिया, बजाहिर टूटा हुआ अंडा नहीं है, टूटा हुआ रोजा नहीं है, लेकिन हमारे रोजों की हालत ने गाली दे दी, झूठ बोल दिया, गीबत कर ली, चुगली कर ली, बुराइयां कर ली, तो उस बेंडे की तरह से हमारा रोजा हो गया जो अंदर अंदर से खराब हो गया है, हमारा रोजा अंदर अंदर से खराब हो गया है। इसलिए अपने रोजों को बचाओ मुसलमानों, अपने रोजों की हिफाजत करो, इसलिए जैसा कि अभी आपने देखा कि रोजा आदमी को कहां कहां कैसे कैसे निजात देगा, कैसे बचाएगा कयामत के दिन रोजा, अल्लाह जालिम के जुल्म को अपने ऊपर ले लेगा इस रोजे की बरकत की वजह से, और अगर रोजे के अंदर गड़बड़ी है तो जैसे सारी नेकियां तकसीम हो जाएंगी, ऐसे रोजा भी कहेगा ले जाओ इसको रद्दी के ठोकरे में, फेंक दो इसको, इसको रोजे की कोई فليس لله حاجة أن يدفي أن يدع طعامه وشرابه। अल्लाह को ऐसे आदमी के झूठ बोलने वाले, गाली गलौज करने वाले, अपने जबान और कानों पर कंट्रोल न रखने वाले शख्स के रोजे की कोई जरूरत नहीं। यह है रोजे की हकीकत, यह है रोजे का मकसद। क्या इस तरीके से हम और आप रोजा रखते हैं? इस तरीके का रोजा रखने की जरूरत है मुसलमानों। रोजा के ताल्लुक से बहुत सारी बिदात हैं, खुराफात हैं। बाद मुसलमान तो रोजे की इब्तदा भी बिदात से, इंतहा भी बिदात से, इख्तिताम भी बिदात से करते हैं। वो बिसों में गदिन नवैतु मिन शहर रमजान, जब सेरी करते हैं तो ये दुआ पढ़ते हैं। पहली बात तो नियत, ये जबान के तलफ्फुज़ का नाम नहीं है बल्कि दिल के इरादे का नाम नियत है। जबान के तलफ्फुज़ से नियत, वो बिसों में गदिन नवैतु मिन शहर रमजान। बिदात देखो, बिदती का अमल कैसे बर्बाद होता है। रोजे के इतना भी बिदात से, और जब इफ्तार कर रहे होते हैं तो क्या करते हैं, अल्लाहुम्म लका सुमत वलका आमंतु वबिका आमंतु वअला रिज़्क़िका वअलैका तवक्कलतु वअला रिज़्क़िका अफ़तरतु, इस तरह की रिवायतें। कोई ये हदीस बिल्कुल बिला पैर और सर के है, किसी भी हदीस के जखीरे में हदीस मौजूद नहीं, यह हदीस गैर साबित शुदा है, हदीस के किसी भी जखीरे में हदीस मौजूद नहीं है। और लोग यही दुआ पढ़ते हैं, दुआ को छोड़ करके ये पढ़ रहे हैं। बिदाती को ऐसे ही मिलता है, जब बिदात के रास्ते पर आदमी कदम रखता है तो जलालत और कुफ्र की तारीकी में जाकर के गिरता है। तो बिदात के रोजे के अख्ताम भी बिदात पर होता है। और हम पहले हदीसों के, हाँ मुसलमानों, इफ्तार के वक्त एक बहुत बड़ी गलती होती है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सही हदीस, इन्ना लिल्लाहि व तक्वा, अरे मुसलमानों, इफ्तार के वक्त अल्लाह तबारक व तआला बहुत सारी गर्दनों को जहन्नम से आजाद करता है, और हम लोग पकौड़ी छानने में मगन रहते हैं, फल फ्रूट की खरीदारी में मगन रहते हैं, और न जाने कैसी कैसी दीगर मशगूलियात में मशगूल लेते हैं। अल्लाह फरमा रहा है, रसूलुल्लाह कह रहे हैं कि वक्त ऐसा है, इफ्तार से आधा घंटा पौना घंटा पहले का जो वक्त है, उस वक्त में अल्लाह तबारक व तआला बहुत सारी गर्दनों को जहन्नम से आजाद करता है। इन्ना लिल्लाहि व तक्वा, और हम लोग इफ्तार की तैयारी में मसरूफ रहते हैं। घर की औरतों, खवातीन ने खाना तो बोलाया,
गिरफ्तारी के सारे साधो सामान आधे घंटे कम से कम आधे घंटे पहले तैयार होकर के दस्तरखान पर मौजूद रहे। आप खुद बैठो दस्तरखान के ऊपर, अपने बीवी बच्चों को बिठाओ और दुआ करो अल्लाह अल्लाह हमारी गर्दनों को जहन्नम से आजाद, अल्लाह हमारी गर्दनों को हमारे वालिदैन की गर्दनों को जहन्नम से आजाद करते, हमारी माओं के गर्दनों को जहन्नम से आजाद करते। और मुसलमानों खुसूसन फिलिस्तीन के मुसलमानों के ताल्लुक से आप दुआ कीजिए, यमन के मुसलमानों के ताल्लुक से दुआ कीजिए। वो लोग आपकी हमारी दुआओं की बहुत ज्यादा मुस्तहिक हैं। सालिम किस तरह जुल्म कर रहा है वो बयान से बाहर, छोटे मासूम मासूम बच्चे पानी के लिए तरस रहे हैं, पानी के एक घोट के लिए तरस रहे हैं। छोटे छोटे मासूम बच्चे जिनको दूध की जरूरत है, दूध नहीं मिल रहा है, तरस रहे हैं। और आज हमारे यहां इफ्तार में खूब मिलता है, आधा थोड़ा बहुत खाते हैं और सब डस्टबिन के हवाले जाता है, इधर उधर कचरे कूड़ेदान में फेंके जाते हैं। गौर करो फिलिस्तीन के मुसलमान, फिलिस्तीन के वो मासूम नन्हे नन्हे बच्चे जिनका कोई कसूर नहीं है, लेकिन जालिम अपने जुल्म का नंदर नाच कर रहा है। वो लोग आपकी दुआओं के ज्यादा मुस्तहिक हैं कि अल्लाह उनके लिए कोई अबाबील का लश्कर भेज दे, अल्लाह उनके लिए आसानियों का रास्ता पैदा फरमा, सिर्फ अपने ही लिए दुआ मत करो। तो ये वक्त बहुत ही कीमती है, उस वक्त में आप खुसूसी तौर पर दुआ कीजिए। वक्त ज्यादा हो रहा है, अल्लाह तबारक व तआला हमें रोजे की हकीकत को समझने की तौफीक अता फरमाए, रोजे को कमा हक़हू उसके आदाब और शुरूत को अपनी निगाह में रख करके रोजा रखने की तौफीक अता फरमाए। अल्लाह तबारक व तआला हमें इन रोजों के जरिया से हमारी मगफरत फरमाए, अपनी रहमतों और बरकतों की बारिश हमारे ऊपर फरमाए। ऐ अल्लाह इन रोजों के जरिया से हमारी हम तमाम लोगों की गर्दनों को जहन्नम से आजादी अता फरमा, हमारे वो वालिदैन जो गुजर चुके हैं, ऐ अल्लाह हम तमाम लोगों के वालिदैन को, हम तमाम लोगों के रिश्तेदार ऐसा वकारिब को जो गुजर चुके हैं, तेरी रहमत को जा चुके हैं, ऐ अल्लाह उन सब को अपने इस रोजे के जरिए से उन सबको माफ फरमा, जन्नतुल फिरदौस का मकी बना, उनके गुनाहों को अल्लाह तशन को माफ फरमा करके उन्हें आला इल्लियीन में जगह अता फरमा। अल्लाह तबारक व तआला हमें अच्छी समझ और अच्छे अमल की तौफीक अता फरमा। अकूलु लकुम मा तस्मऊन व अस्तगफिरुल्लाह ली व लकुम व लिसाइरिल मुस्लिमीन व अस्तगफिरूहु इन्नहु हुवल गफूरुर रहीम।